मैं एक ऐसे 3 चीज़ के बारे में बता रहा हूँ जिसको अगर आप रात में भिगो कर पीते हैं तो आपको 10 फायदे होंगे। ये बात पित्त कफ को भी बैलेंस बना कर रखता है। हमारे आयुर्वेद के अनुसार बात पित्त कफ 3 चीज़ ऐसी चीज़ है जो कि अगर अनबैलेंस हो जाती है तो हमारे शरीर में बहुत सारी रोग हो जाती है। वो क्या चीज़ है, पूरा आप वीडियो को देखिए और तब समझ में आएगा कि वो 3 चीज़ क्या है। यह बालों को ठीक करेगी, बालों की समस्या जो उसको ठीक करेगी, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी ठीक करेगी, पाचन शक्ति भी ठीक रखती है और हजम गैस जो होती है उसको भी ठीक है। कफ खांसी, इम्यूनिटी अगर कमज़ोर हो गई है तो उसमें भी फायदा होता है। ये 3 चीज़ है। हाफ चम्मच कलौंजी लीजिए, हाफ चम्मच मेथी लीजिए और हाफ चम्मच अलसी लीजिए। इन तीनों को 1 गिलास पानी में रात में भिगो दीजिए और सुबह में इसको पानी को गुनगुने करके पानी को पीजिए और जो सीड बचे हुए हैं उसको आप दही में या छाछ में या मधु के साथ उसको चबा चबा कर खा सकते हैं। और ये फायदा करती है कैसे? कलौंजी क्या करती है, इसमें एक प्रकार का कंपाउंड पाया जाता है जो कि एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, जिससे कफ खांसी जब होती है तो उसमें कफ खांसी होने की मात्रा को कम कर देता है, क्योंकि ये बॉडी को इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग कर देती है। और फ्लैक्सीड में ओमेगा 3 फैटी एसिड फाइबर पाया जाता है जो कि पाचन शक्ति को भी ठीक रखता है और हमारे हार्ट कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल करता है। और तीसरा मैं बताया मेथी, या डायबिटीज़ के लिए आप लोग जानते हैं कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और यह एंटी इन्फ्लेमेटरी और इन्फ्लेमेशन में भी अच्छी काम करती है। तो ये तीनों चीज़ को अगर मिलाकर आप रात में पीते हैं तो आपको ये सब फ़ायदा मिलेगी। आप इसका प्रयोग कीजिए और प्रयोग करके देखिए कैसे फ़ायदा मिल रही है।